4, 5, 6, 7 और 7 रिब्स जो है किससे कनेक्टेड होता है? स्टर्नम से। और इन 7 रिब्स को क्या बोलते हैं अपन? जो रिब्स। देन 8, 9, 10 जो होता है दैट विल बी कनेक्टेड ईच अदर, क्या बोलते हैं? और 11th और 12 जो होता है दैट वी कैन से 14। तो नंबर ऑफ रिब्स पेयर्स कितने हो गए? 12। दो रिब्स के बीच के स्पेस को अपन क्या बोलते हैं? इंटरकोस्टल स्पेस। राइट साइड में भी अपन देखें, राइट साइड में फर्स्ट, सेकेंड, थर्ड, फोर्थ, 5 लाइक दैट 11 इंटरकोस्टल स्पेस होता है। तो राइट साइड में ये जो सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस होता है वहां पर अयोटिक साउंड सुनाई देता है। राइट साइड में सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में कौन सा साउंड सुनाई देगा? और ठीक एज इट इज लेफ्ट साइड में सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में कौन सा सुनाई देता है? पल्मोनरी। इन्होंने क्या पूछा? एबनॉर्मल साउंड है मर्मर, दैट इज एबनॉर्मल हार्ट साउंड। मर्मर में दो पड़ते हैं, एक कर्विंग होता है, दूसरा वेस्कुलर और ब्रूट साउंड होता है। तो इन्होंने पूछा कि लेफ्ट साइड में सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में कौन सा साउंड डिटेक्ट होगा? दैट वी कैन से पल्मोनरी। इवन माय डियर थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस होता है इरेप्स। इरेप्स में S1 भी आता है और S2। इवन फोर्थ में होता है दैट वी कैन से ट्राइकस्पिड। कौन सा? और फिफ्थ में जस्ट मिड क्लेविकुलर लाइन में कौन सा होता है? मिड। ये नॉर्मल एनाटॉमिकल लोकेशन होता है टू फाइंड आउट टू हियरिंग दैट